Hi guys, my Baba has question. हेलो हारिस, हेलो अक्सा। Hello. अच्छा हारिस, ये बताओ कि जब हम चींग मारते हैं ना, जी. चींग स्नीजिंग, तो हमारा जो दिल है ना वो कितने सेकंड के लिए रुक जाता है, स्टॉप हो जाता है, मतलब काम करना छोड़ देता है? 5. नहीं 2. नहीं नहीं 100. मुझे पता है. 1. 1 सेकंड के लिए रुकता है. रुक जाता है। तो हमें क्या करना चाहिए? अल्लाह का शुक्र शुक्र अदा करना करना चाहिए। चाहिए. ओके, अल्लाह हाफिज।